नेक को रिलैक्स, एकदम जेंटल अरे रखिए, कीप इट रिलैक्स। नहीं। ओह! सही है। सही है सब। हाँ। अरे ये तो बिल्कुल पेन नहीं हुआ। ठीक है। ठीक है, हाँ। बॉडी को रिलैक्स। कोई ऐसा पेन तो नहीं हुआ? ये आवाज मेरी नेक से आई थी। हाँ जी। ओह शिट। अभी जब हम आपके एक्सरे को एक नॉर्मल एक्सरे से कंपेयर कर रहे हैं तो उसमें कुछ एक डिफरेंस दिख रहे हैं। जो डिफरेंस दिख रहे हैं वो आमतौर पे पोस्चर रिलेटेड होते हैं, बॉडी को ज़्यादा स्लाउच करने से, ज़्यादा आगे होके बैठने से, या प्रोलॉन्ग सिटिंग से आना शुरू करते हैं। जब भी हम एक नॉर्मल कमर देखते हैं तो बैक का एक नॉर्मल शेप होता है, सी शेप कर्वेचर। तो इसकी वजह से क्या होता है, सारी ही हड्डियों से जो डिस्क पे फोर्स जाता है इक्वल जाता है। लेकिन जब अपनी कमर के एक्सरे को देख रहे हैं ये बिल्कुल स्ट्रेट दिख रही है। इसको हम स्ट्रेटनिंग बोलते हैं। स्ट्रेटनिंग ऐसा है कि जब भी आप बॉडी को इस तरह रख के थोड़ा सीधा बैठना शुरू करोगे तो परेशान करता है। अब इनके बीच में क्या होता है, यहाँ पे डिस्क होती हैं। जब हम डिस्क स्पेसेस देख रहे हैं तो बहुत खुली दिख रही हैं। इसकी वजह से क्या है कि इरिटेशन नहीं है किसी भी तरह की डिस्क में। आमतौर पर अदरवाइज क्या होता है, कमर का दर्द डिस्क को इरिटेट करके नर्व को इरिटेट करता है, जिसकी वजह से वो परेशानी आपके हिप में या पैरों में जाती है। बट जब भी हम अपना देख रहे हैं तो इस पे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। इस पे जो सिंपल चेंजेस दिख रहे हैं डेटर पोस्चरल, ये आपके लोअर बैक की मसल्स की वीक होने की वजह से भी हो सकते हैं। ऐसी एक्टिविटी जिसमें बहुत एक्सर्शन हो रहा है तो हो सकता है। तो जो आपके पेन के सिम्टम्स है खासतौर पे इन एक्टिविटी पर पता चल सकते हैं। कभी लंबा ट्रैवल कर लोगे तो आ जाएगा, लंबी सिटिंग हो जाएगी तो आ जाएगा, जिस दिन ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी हो जाएगी तो आ जाएगा। बट स्टिल अभी हम थोड़े सेफर साइड में हैं। अगर यही साइकिल थोड़ी क्रोनिक होती है और लंबी चलती जाती है तो अभी जो एपिसोडिक पेन है वो धीमे धीमे लगातार कांस्टेंट पेन में कन्वर्ट होता है। जब ये और क्रोनिक हो जाता है तो आपकी नसों को या सराउंडिंग स्ट्रक्चर्स को इरिटेट करता है। जब ये इरिटेशन बढ़ती है तो वो आपने शाटिका सुना होगा, लोगों को शाटिका जैसी प्रॉब्लम आती है। उसमें क्या होता है, वो पेन पूरा रेडिएट होकर नीचे पैर में आता है, जो अपने साथ झंझनाहट, सोनापन, भारीपन ऐसे हाँ लक्षण लेके आ होता है। सकता है। ऐसा फील करते हैं आप? हाँ कभी कभी कभी, कभी। हाँ रेयर है। हाँ। क्योंकि अभी जो कंप्रेशन है वो कांस्टेंट नहीं है, अभी एक तरह की इरिटेशन है। इरिटेशन क्या हुआ, आप एक पोस्चर में आने शुरू हुए, धीमे धीमे लोड बढ़ता गया, उसने नसों को इरिटेट कर दिया, जिसकी वजह से परेशानी आ गई। तो जब हम देख रहे हैं तो इस कर्व को कुछ इस तरीके से दिखना चाहिए था, पोस्चर गलत है। ऐसा दिखना चाहिए था बेसिकली। देखा होगा आपने कि लोगों की कमर में यहाँ पे गड्ढा होता है, हाँ। लेकिन जब हम आपकी लोअर बैक को चेक करेंगे तो आप देखोगे वो फ्लैट है, मतलब उसमें वो कर्वेचर ही नहीं है। जब कर्वेचर नहीं हो रहा तो क्या हो रहा है, वो पूरा बायोमैकेनिक्स चेंज हो गया आपके जॉइंट का। अब इसमें क्या होगा, सारा फोर्स आके इकट्ठा होगा आपके लोअर सेगमेंट्स पे, यहाँ पे वो इसको परेशान करता है। और इसमें क्या होता है, जब ये नॉर्मल स्पाइन का कर्वेचर रहता है तो फोर्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होकर नीचे चला गया। अभी ऐसा समझो सारा फोर्स इकट्ठा हो रहा है, साथ में बैक मसल्स भी वीक हो रही हैं, तो पेन की एक धीमे धीमे शुरुआत हो रही है जो परेशान कर रही है आपको। इसको हम कुछ एक मूवमेंट के साथ कंफर्म कर सकते हैं। जैसा देख रहा हूँ मैं, ये आमतौर पे लोडिंग पे पेन प्रोड्यूस करेगा। स्पाइन को पीछे ले जाने पे, कमर उठाने पे, दोनों पैरों को हवा में होल्ड करने पे पेन फील हो सकता है। एक बार मूवमेंट को चेक कर लेते हैं। ठीक है। साथ में एक और हमने एक्सरे किया जिसमें कमर को हम पीछे की तरफ से देखते हैं। इसमें बेसिकली हम देखते हैं कमर पे कोई टेढ़ापन या झुकाव तो नहीं है। जब हम इस पे देखते हैं तो स्पाइन की अलाइनमेंट फिर भी बहुत बेटर दिख रही है। इस पे जो थोड़ा चेंज ये दिख रहा है, आपका एक राइट तरफ का पेल्विस थोड़ा अप दिख रहा है एज कम्पेयर टू लेफ्ट साइड। ओह ऐसे क्यों है? ऐसा बेसिकली ज़्यादा क्रॉस लेग सिटिंग की वजह से, बॉडी को एक तरफ झुका के रखने की वजह से, हाँ उल्टा ये सोने की होता वजह है। से, इनकी वजह से फील होना शुरू करता है। अब जैसे पोस्चर खराब होता है, मस्कुलर कंपनसेशन सबसे पहले स्टार्ट होती है। ये मस्कुलर कंपनसेशन क्या करेगी, मसल्स को टाइट करना शुरू कर देगी। जिधर की मसल ज़्यादा टाइट होंगे उधर का पेल्विस थोड़ा ऊपर की तरफ मूव करेगा। मुझे तो ऐसा लगता था मेरा पोस्चर एकदम सही है। अफेक्टेड है क्योंकि ये जो भी एक्सरे लिए गए एक न्यूट्रल पोजीशन में लिए गए हैं, जिसमें आप स्पाइन को बहुत अच्छे से देख सकते हैं। हाँ। अभी हम कुछ एक मूवमेंट करके देखेंगे। तो मूवमेंट का पर्पज है, हम आपके स्पाइन पे लोड डाल के देख रहे हैं ओके। क्या लोड डालने पे हमारे सिम्टम्स आ रहे हैं, नहीं आ रहे, पेन बढ़ रहा है, नहीं बढ़ रहा। वो एक बेटर आइडिया देता है जॉइंट पे कितनी लोडिंग आ रही है, मसल स्ट्रेंथ के रिगार्डिंग बेटर आइडिया देता है, जॉइंट की मोबिलिटी के रिगार्डिंग बेटर आइडिया देता है। ठीक है। अभी हमने घुटनों को सीधा रखना है और आगे की तरफ झुकने की कोशिश करनी है। कहीं पे भी कोई पेन आएगा तो रुक जाएंगे, फॉरवर्ड ठीक बेंड है। होकर दिखाएंगे। ऐसा फॉरवर्ड बेंडिंग पे कोई पेन? नहीं बस ठीक। यहाँ स्ट्रेच हो रहा है। मस्कुलर स्ट्रेच है, टोटली नॉर्मल है, ऊपर आ ठीक है। जाएंगे। सेम दोनों हाथों को ऐसा पीछे की तरफ रखेंगे। इधर। हाँ जी। ओके। देन बैकवर्ड बेंडिंग करेंगे। इसमें कोई पेन? हाँ यहाँ पे पेन है। जैसे पीछे जा रहे हैं पेन आ रहा है, हाँ। होल्ड करेंगे इसको 10 सेकेंड्स। अरे
जितना होल्ड कर रहे हो उतना पेन बढ़ रहा हाँ है ना। रिलैक्स, न्यूट्रल होते ही कम हो गया, अभी कंफर्टेबल है है। ना। बेसिकली हमने क्या किया, पीछे स्पाइन पे लोड डाला, वीक है तो वो स्पाइन अपना ही वेट नहीं ले पा रही है तो पेन प्रोड्यूस कर रही है। सेम साइड बेंड करेंगे इधर की तरफ हम, नी को स्ट्रेट, बॉडी को सीधा, इस तरीके से आप आगे की तरफ झुक रहे हो, इसको सीधा रखेंगे। इस पर कोई परेशानी? थोड़ा सा इधर स्ट्रेच हो रहा है। सेम इधर की तरफ, कोई पेन या डिफिकल्टी तो नहीं आ रही? पेन नहीं है, बस स्ट्रेच हो रहा है। ठीक है जी। सेम रोटेशन करेंगे, दोनों हाथों को ऐसा रख लीजिए, एक तरफ रोटेट करेंगे, देन बैकवर्ड बेंडिंग करेंगे। इस पे पेन है? हाँ, बैक बैक। ओके, सेम इधर की तरफ, फिर इधर से पीछे की तरफ, इस पे भी है? बैक में, हाँ। ओके ठीक है। राइट वाले पैर को सीधा कर दीजिए, एक बार में एक पैर को, पंजा अपनी तरफ, गर्दन नीचे, फॉरवर्ड बेंडिंग करेंगे। नेचुरली इसमें बस काफ पे स्ट्रेच आना चाहिए, बैक या हिप पे नहीं आना चाहिए। कहाँ पे फील कर रहे हैं आप? यहाँ। दैट्स टोटली नॉर्मल। सेम रोल आउट करेंगे हम इधर की तरफ, पैर सीधा, पंजा अपनी तरफ, गर्दन नीचे। इस पे कोई इशू? हाँ, इधर और थोड़ा सा इधर बैक थोड़ा सा में। बैक पे आ रहा है, हाँ। कहीं ना कहीं लेफ्ट तरफ की थोड़ी सी भी नर्व इन्वॉल्व हो रही है। इसको मैं ऐसे सीधा उठा रहा हूँ, नॉर्मली यहाँ पे स्ट्रेच आना चाहिए, हिप पे या बैक पे नहीं आना चाहिए कुछ। हाँ, यही आ रहा है। ठीक है, कमर पे तो नहीं है कुछ? नहीं। ठीक है, इसको हम यहाँ पे ऐसा रखेंगे, देन रोटेशन करेंगे। इस पे कोई परेशानी तो नहीं लोअर बैक पे? ठीक है, सेम इसको कंपेयर करेंगे, पैर सीधा, पंजा अपनी तरफ, इस पे यहीं पे। पर इसमें टाइटनेस थोड़ी ज़्यादा लग रही है। हाँ। रिलैक्स। सी, जब हमने नव को देखा तो एक टेस्ट पे हमारा पॉजिटिव था, इस पे नेगेटिव है, जो कि उतना रिलायबल नहीं है, है ना। अभी हम स्ट्रेंथ चेक करें, दोनों को ऐसा होल्ड करेंगे 10 सेकेंड्स। ओके, बैक पे आ रहा है पेन? हाँ। ऐसा लग रहा है कमर पे सारा जोर आ रहा है ना। हाँ। हाँ, बेसिकली क्या है, कमर वीक है, वैसे तो पेट की एक्सरसाइज है, लोग इसको पेट कम करने के लिए करते हैं, हाँ। क्योंकि ये कोर पे लोड आना चाहिए इसका। बट अगर हमारी कोर भी वीक है और बैक भी वीक है तो मैक्सिमम इसको बैक पे फील करेंगे। अब दोनों हाथों को आप ऐसे कर लो, कमर के नीचे लेट जाएंगे, फिर से दोनों पैरों को उठाएंगे। इस पे कैसा है अभी? पैरों पे ही। अब पेन तो नहीं आ रहा बैक पे? नहीं। अभी पता है हमने क्या किया, अभी उसको वो कर्वेचर दे दिया जो मिसिंग था। हाँ, तो जैसे इससे आपने पहले हाथ प्लेस straight किया थी। तो आपने उसको कर्व दे दिया, तो वो स्पाइन थोड़ी स्टेबल होगी, उसके बाद वो चीज़ इजीली कर पा रहे हैं आप, आराम से Okay. होल्ड कर पा रहे होंगे अभी। हाँ। अभी बैक पे उतना लोड नहीं है, नहीं। है ना। तो ये पोस्चर है जो आपकी मसल्स को अफेक्ट कर रहा है, बहुत हल्की सी इरिटेशन कर रहा है आपके लेफ्ट साइड पे, है ना, जो आपको एपिसोडिक बैक पेन प्रोड्यूस करता है एक्सर्शन पे। बट अभी स्टार्टिंग है, एक्यूट पेन है, हल्का होता है, कभी कभी होता है। अगर ये थोड़ा क्रोनिक होता गया तो आपके पैरों में भी आ सकता है। बैक पे कहीं पे छूने पे कोई दर्द आएगा तो बताएंगे, ऐसा छूने पे कोई दर्द? नहीं। नीचे की तरफ, इधर? हाँ, इधर है। इस पे है, बहुत हल्का है, थोड़ा ज्यादा है? थोड़ा सा हल्का है। यहाँ पे? नहीं। ठीक है, मेरे लिए ये लेवल है जो पेनफुल है। और इधर। ठीक है, इधर की तरफ? हाँ, ये है। ठीक है, अगर मैं साइड से मसल को छू रहा हूँ, इस पर कोई पेन? थोड़ा बहुत। और टाइटनेस बहुत है लोअर बैक पे आपके, स्टिफ है मसल दिया। ऐसा क्यों होता है? अगेन जैसे पोस्चर आपका अफेक्ट हो गया तो मसल्स हैं वो एक खिंची हुई पोजीशन पे है, जो विद द टाइम टाइट होना शुरू कर देती हैं। दोनों पैरों को ऐसा मोड़ेंगे, जैसे हम पेल्विस को देख रहे थे तो हमारा एक पेल्विस अप था, एक पेल्विस डाउन था, वैसा लेग लेंथ पे भी देखने को मिल रहा है। ये पैर थोड़ा सा ऊपर की तरफ जा रहा है और ये थोड़ा सा नीचे की तरफ है। नेक को रिलैक्स, एकदम जेंटल रखिए, कीप इट रिलैक्स। नहीं। सही है। सही है सब? हाँ। अरे ये तो बिल्कुल पेन नहीं हुआ। ठीक है। ठीक है, हाँ। बॉडी को रिलैक्स। कोई ऐसा पेन तो नहीं हुआ? ये आवाज मेरी नेक से आई थी। हाँ जी। ओह शिट। ठीक है। इसको हम यहाँ पे रखें, बॉडी को रिलैक्स रखेंगे रीनू। ओह। सेम इधर। बिल्कुल भी पेनफुल नहीं है, पर वहां पे वीडियो में देखने में ऐसा लग रहा था कि हड्डी टूट जाएगी। इसको यहाँ पे रखेंगे, यू विल फील कि आपकी बैक बहुत रिलैक्स फील करेगी आपकी सेशन में, बट स्टिल टाइटनेस है लेफ्ट पे। एंकल में कभी कोई इंजरी तो नहीं है आपके? नहीं। ओके, रिलैक्स। मेरे हाथ को क्लोज करना अंदर की तरफ, ठीक है, नीज को प्रेस करेंगे, ठीक है। रिलैक्स। ये क्या था? ये मोबिलिटी के लिए यहाँ पे,
एक लंबी गहरी सांस, छोड़ेंगे, फिर से छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक और, छोड़ेंगे, बॉडी को रिलैक्स, सेम इसको रिलैक्स, ओके। बॉडी को ऐसा रोटेट करेंगे, शोल्डर को डाउन जाने देंगे, रिलैक्स। क्या था? ऐसा लगा सब खुल गया। काफी ऐसे लूज सा फील हो रहा है, मतलब आवाजें आ रही है पर ऐसा लग नहीं रहा कि दर्द हो रहा है। हाँ, बिल्कुल भी। इसको सीधा कर देंगे, इसको मोड़ेंगे, इसको साइडवेज, हाथ को अगेन टाइटली होल्ड, बॉडी को रोटेट, शोल्डर को डाउन, सीधे हो जाएंगे। मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि ये मेरे साथ हो रहा है। पैर को ऐसे मोड़ के रखेंगे, सेम इसको रिलैक्स, थोड़ा सा ऊपर हो जाइए आप। ये बेसिकली जो एसआई जॉइंट होते हैं उन पे मूवमेंट प्रोड्यूस करेगा। ओके। ये हिप के लिए है। दोनों हाथों को ऐसे कर लेंगे इस तरीके से। ये कुछ डेंजर लग रहा है मुझे। नहीं ऐसा नहीं है। हाँ ये बॉडी है। को रोटेट होने देंगे, रिलैक्स, सेम इधर की तरफ, इसको यहाँ पे, इसको पीछे की तरफ पुश, मेरे हाथ को, सेम इधर पुश, रिलैक्स। कभी कोई हेडेक वगैरह होता है वैसे आपको? बहुत रेयर। हेडेक के लिए हम ईयर को पुल करते हैं, जो सराउंडिंग सारे फेशिया को पुल करता है, एक आवाज आ सकती है। ओह माय गॉड, कान से भी आवाज आती है क्या? और क्या। इसको यहाँ पे रखेंगे, सेम। ओह, पेन तो बिल्कुल भी नहीं है। पेन बिल्कुल भी नहीं है ना? मोमेंट चेक कर ले, जैसे पहले पेन था, पीछे की तरफ आ मतलब जाइए। एक बार में इतना कैसे? वही कर रहे हैं हम, है ना? एक बार पीछे की तरफ जाएंगे, इस पे कोई पेन, रेंज बढ़ गई, पहले इतना पीछे नहीं जा पा रहे थे, नहीं। है ना? रोटेशन करेंगे, फिर ऐसे पीछे जाएंगे, इस पे नहीं। सेम उधर की तरफ, इस पे कोई इशू नहीं। फीलिंग मच बेटर, बहुत बेटर है ना? एक बार आगे झुक के देखेंगे, बॉडी ऐसा लग रहा है स्टिफनेस बहुत कम हो गई। मुझे ऐसा लग रहा है मैं योगा इंस्ट्रक्टर हूँ, मैं सब कर लूंगी अभी। सच में ऐसा फील हो रहा है मुझे। ऐसे ऐसा लग रहा है बॉडी की पूरी मोबिलिटी खुल गई। हाँ। ऐसा सारा जो जाम हो रखा था सब फ्री हो गया। लिटरली ऐसा लग रहा है सब बंधा हुआ है, पर अभी बिल्कुल फ्री एकदम। ऐसा लग रहा है मैं डेली उठ के योगा करती हूँ सुबह, वो वाला फील हो रहा है। अब से ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो टाइटनेस थी उसको हमने ओपन अप कर दिया है। जो मसल्स वीक है उनके लिए कुछ एक एक्सरसाइज प्रोग्राम ऐड करेंगे, जिनसे ये चीजें हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएंगी। नहीं, अभी तो मेरा पर्सपेक्टिव बिल्कुल चेंज हो गया है। मुझे अब ऐसा लगता है कि जो फोन पे वीडियो देखते हो ना, कि वो आपका बिल्कुल अलग है, पर आपको एक बार आके ट्रीटमेंट लेना चाहिए। मैं 3 साल से उसी वजह से ट्रीटमेंट नहीं ले रही थी कि वो जो आवाजें आ रही थी ना, मैंने सोचा कुछ उल्टा सीधा हो जाएगा, अभी सही है, इतना पेन इतना तो बेयर कर लेंगे, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। एक बार में मुझे ऐसा लग रहा है वो दर्द ही नहीं है मेरे कमर में। बेसिकली मस्कुलर पेन बहुत जल्दी रिस्पॉन्स करते हैं, है ना? लोगों के अलग अलग कारण होते हैं, मगर वो डिस्क रिलेटेड है या बहुत से अलग अलग रीजन है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, पर मैक्सिमम पॉपुलेशन रिकवर करती है। उसके लिए हम सारे अलग अलग मूवमेंट करते हैं, टेस्ट करते हैं, एक्सरे करते हैं, असेसमेंट देखते हैं, हमारे फाइंडिंग्स देखते हैं, जिससे एक प्रॉपर डायग्नोसिस पहुंचते हैं, फिर उस पर ट्रीटमेंट। वैसे मेरा पोस्चर ऐसे है, ठीक है, तो ये मुझे ना बिल्कुल कंफर्टेबल लग रहा था, ठीक है, और मैं ऐसे कर रही थी तो मुझे दर्द हो रहा था, पर अभी मैं ऐसे कर रही हूँ तो मुझे वो फील नहीं हो रहा। इसको भी बेसिकली पीछे रखने की आदत डालनी पड़ेगी। पोस्चर बेल्ट यूज कर सकते हो, बैक रेस्ट आते हैं वो यूज कर सकते हो, उनसे चीजें बेटर रहेंगी आपकी। तो बेसिकली अगर हम अपने पोस्चर पे काम करते हैं तो 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आपकी। साथ में आपको उसको स्ट्रेंथन भी करना पड़ेगा, मजबूत करना पड़ेगा। ये कर लोगे तो 100% सॉल्व है। ठीक है, अभी तो सॉल्व ही लग रहा है 100%। ठीक है, ओके, थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा था।